क्या आपने कभी सोचा है उंगलियां चटकाने पर टक की आवाज क्यों आती है? असल में ये हड्डियों की टकराने की आवाज नहीं होती। आपकी जॉइंट्स में साइनोवियल फ्लूइड नाम का एक लिक्विड होता है। जब आप उंगली मोड़ते हैं तो वहाँ प्रेशर बदलता है और फ्लूइड में छोटे छोटे गैस बबल्स बनते हैं। ये बबल्स अचानक कलैप्स होकर एक लाउड पॉप साउंड पैदा करते हैं। यानी नकल क्रैकिंग इज इक्वल टू फिजिक्स ऑफ बबल्स प्लस प्रेशर चेंज। तो अगली बार जब आप उंगली चटकाएं, समझ जाइए ये सिर्फ हैबिट नहीं, फिजिक्स का गेम है। ऐसे और इंटरेस्टिंग फैक्ट्स इन फिजिक्स जानने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।